बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। मैं हूं सर्वर बॉबी और आप लोग देख रहे हैं मेरा चैनल सर्वर बॉबी। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि किस तरह से हम लोग अपने यूएसबी को, मेमोरी कार्ड को, फ्लैश ड्राइव को, पेन ड्राइव को रिपेयर कर सकते हैं, फिक्स कर सकते हैं और पूरा तफसीली बताऊँगा। क्योंकि पिछली मेरी इस वाली वीडियो में कुछ लोगों ने थोड़ा सा एतराज़ भी किया कि यार ये सॉफ्टवेयर वर्क नहीं कर रहा है या उनको ठीक तरह से समझ नहीं आई। तो मैंने सोचा कि एक और वीडियो बना देता हूँ ताकि मेरे भाइयों को किसी किस्म की कोई कबाहत ना रहे, कोई परेशानी ना हो। और मैं आप लोगों को बताता हूँ कि मेरे पास ये यूएसबी ये मैंने अभी अभी रिपेयर की है और आप लोगों के सामने ये ओपन है। उसके अंदर मैंने अभी ये फाइलें भी कॉपी की हैं। अच्छा, पिछला जो हमारा मेथड था उसके अंदर ये था कि ये 8 GB को 16 GB, 16 GB को 32 GB कर रहा था। लेकिन इसमें मैं एक बात बताना भूल गया और कुछ दोस्त हमारे डिस्क्रिप्शन को देखते नहीं हैं। तो डिस्क्रिप्शन में मैंने ये दिया था कि आप लोग अपनी यूएसबी को या FAT32 फॉर्मेट में कन्वर्ट करके फिर इसको रिपेयर करें तो ये ठीक तरह से हो जाएगी। तो आज मैं आप लोगों को आपके सामने लाइव करके दिखा रहा हूँ तफसीलन। तो आप लोग ज़रा गौर कीजिएगा कि किस तरह से कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं। और जिन भाइयों ने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इस लाल बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरी आइंदा आने वाली वीडियोज़ आपको मिल सकें। और सब्सक्राइब करने के लिए आपके पास एक अदद जीमेल की आईडी होना ज़रूरी है। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले तो मैं आपको बताऊं कि जब आप कोई करप्ट मेमोरी कार्ड या यूएसबी लगाते हैं, और एक चीज़ और मेरी बात ज़रा गौर से समझिएगा जो मैं समझाना चाह रहा हूँ कि हम लोग जब मेमोरी कार्ड को मुसलसल यूज़ करते रहते हैं तो एक टाइम ऐसा आता है वो करप्ट महसूस होता है। अगर आपका 4 GB का मेमोरी कार्ड है तो 3 GB, 3.5 GB, 2 GB, 1 GB शो कराने शुरू कर देता है। अगर आपकी यूएसबी है 8 GB की तो वो 7 GB, 6 GB, 5 GB, 4 GB शो कराने शुरू हो जाती है। जैसा कि ये मेरी यूएसबी है, ये 1 GB शो करा रही थी, 1 GB से भी कम, यानी कि 984 कुछ या ऐसे ही ना MB शो करा रही थी, पूरा 1 GB नहीं, जबकि ये 8 GB की यूएसबी है। तो अब ज़रा मेरी इस बात को समझिए, क्योंकि मुसलसल यूज़ करने से फाइलें अंदर हिडन हो जाती हैं। तो हम लोग क्योंकि अपना सिक्योरिटी का इतना ख्याल करते नहीं और अक्सर इस चीज़ का हम लोग शिकार रहते हैं। तो जब आप सबसे पहले तो आप अपनी यूएसबी को अपने कंप्यूटर में, लैपटॉप में लगा लें। और इसकी एक चीज़ ये देखिएगा कि इस तरह का फॉर्मेट डिस्क लिखा हुआ आता है। अगर फॉर्मेट डिस्क लिखा हुआ आता है तो आप इस पर क्लिक कर दें और फॉर्मेट डिस्क को रन कर दें। अगर फॉर्मेट हो जाए आपकी यूएसबी तो बहुत अच्छी बात है, फॉर्मेट हो जाएगी। लेकिन फॉर्मेट होगी लेकिन उसके बावजूद भी ना वो फिर आपने देखा होगा कि वर्क नहीं करती है। तो उसका बेहतरीन हल ये है कि एक वेबसाइट है मेरे पास, यहाँ से मैंने छोटा सा सॉफ्टवेयर डाउनलोड किया है। ये देखें, फ्लैश रिपेयर एप्लीकेशन। और इन्होंने शुरू में दिया हुआ हार्ड डिस्क, पेन ड्राइव, यूएसबी ड्राइव, फ्लैश ड्राइव, मेमोरी कार्ड के इन सब चीज़ों को आप रिपेयर कर सकते हैं। ये इनका ट्यूटोरियल भी दिया गया है। और ये यहाँ पे ये देखें, फ्री डायरेक्ट डाउनलोड लिंक लिखा हुआ है, हल्का सा ना लाइट भी हुआ है। और इधर नीचे इन्होंने कुछ थोड़ा बहुत बताया भी है। तो मैं आपको, क्योंकि मैं कर चुका हूं तो मैं आपको तफसील से बताता हूं कि इसको हम किस तरह से कर सकते हैं। इसको डाउनलोड करके सिंपली इंस्टॉल कर लें। जब इंस्टॉल करेंगे तो इस तरह का आपके पास डेस्कटॉप पे आइकॉन आ जाएगा। तो जब इस तरह का आइकॉन आए तो आप इसको राइट क्लिक करें और जस्ट ओपन पे क्लिक करें। अब यहाँ पे इसका गौर कीजिएगा कि ये इंटरफेस है इसका। तो यहाँ ये देखें, यूएसबी ओनली पे चेक लगा हुआ है। अगर आप में मेमोरी कार्ड है तो उसको अनचेक कर देंगे आप। अगर मेमोरी कार्ड नहीं है तो इस पर चेक लगा दें। मैंने अभी यूएसबी लगाई है तो मैं चेक लगा रहा हूँ। अभी ये देखें, ये यानी कि आपको भी ये कुछ शो नहीं कर रहा है, ठीक है। अब इसकी ख़ास क्वालिटी क्या है कि ये वाई अभी शो कर रहा है। देखिए मेरा ड्राइव लेटर, ये मेरा, जब हम मैनुअली रिपेयर करते हैं ना यूएसबी को तो उसमें भी यही तरीका होता है। वो थोड़ी खज्जल ख्वारी है उसमें, तो बहुत परेशान होते हैं फ्रेंड्स। तो ये मेरा जब हम बाई डिफ़ॉल्ट इसको मैनुअली अब रिपेयर करते हैं तो इसका जो
ये रिमूवेबल डिस्क वायर अभी नज़र आ रही है, पहले एफ नज़र आएगी आपको या जी नज़र आएगी, जो भी आपके पास शो हो रही होगी। मेरे पास ये एफ शो हो रही थी, तो मैंने इसको क्या किया कि बाई मैनुअली मैंने मतलब आपको बताऊं, लेकिन मैनुअली में बहुत से दोस्त हैं ना रह जाते हैं, वो चाहते हैं जस्ट क्लिक क्लिक वाला काम बताएं हमारे को, ये खज्जल ख्वारी वाला काम ना हो ना। तो मैं आप लोगों को ना सिंपल तरीका बता रहा हूँ। ये देखें ये वाई हो चुकी है, ठीक है। तो इसके आपका भी ना इस तरह पहले वो कुछ और शो करेगा, बाद में इसको ये चेंज कर देगा। तो इस पर आपने ये देखें, ये यहाँ पे ना यहाँ क्लिक करना है, ये छोटे से इस पर ना एरो पे, और ये देखें जेनरिक यू डिस्क यूएसबी डिवाइस ये नज़र आएगा, इस पर क्लिक करें। अब ये आपके सामने आपकी यूएसबी की तफसीलात पेश करेगा। ड्राइव लेटर डिस्क पार्टीशन मॉडल बता रहा है, ये उसकी कैपेसिटी आपको जेन्युइन बताएगा, भले वो 1 GB वहाँ शो कर रहा है, लेकिन यहाँ ये इसकी जेन्युइन बताएगा 7.6 GB ये मेरी इसकी यानी कि वो है कैपेसिटी, ठीक है ना। अब ये इसका प्रोडक्ट आईडी बता रहा है, टाइम, यानी कि आपको ये तमाम इसकी तफसीलात बता रहा है कि यार आपकी यूएसबी की ये हैं तमाम तफसीलात। अब आपने करना क्या है कि यहाँ टेस्ट का ये बटन होगा, आपने डायरेक्ट रिपेयर नहीं करना, यहाँ बहुत से दोस्त गलती कर जाते हैं जिसकी वजह से ये वर्क नहीं करेगा, फिर आप परेशान होंगे, बैड कमेंट्स करेंगे, मुझे अच्छा नहीं लगेगा। तो प्लीज़ काइंडली मेरी बात को ध्यान से समझिएगा। तो ये टेस्ट पे आपने सिंपली क्लिक कर देना है। अब ये बता रहा है कॉम्पिटिटिव टेस्ट फॉर वाई डिस्क पार्टीशन 0, प्लीज नोट ऑल डेटा ऑन द डिवाइस विल बी इरेज्ड, ठीक है कि ये आपका डेटा इरेज हो जाएगा, ख्याल करें बहरहाल। और ये भी टेस्ट कर रहा है, तो ये आपको बता रहा है आपने ओके पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ थोड़ा सा आप वेट करें, ये देखें ये आपके विंडो के अंदर ही एक डिस्क पार्ट होता है, यूटिलिटी होती है, तो ये उसी को यूज़ कर रहा है, ठीक है ना। तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं, आपने इसको यस कर देना है। आप यस करेंगे तो ये आपकी विंडो की यूटिलिटी को निकाल के उसी से सारा काम लेगा और आपको पता ही नहीं चलेगा और बैकग्राउंड में सारा काम होता रहेगा। अगेन इसको आप यस करेंगे, इसलिए इस बार मैं तफसीली बना रहा हूं कि किसी किस्म की कोई कबाहत ना रहे, कोई परेशानी ना हो। अब ये बता रहा है कंपेटिबिलिटी टेस्ट सक्सेस्ड, योर डिवाइस इज कंपेटिबल फॉर रिपेयर, यानी कि आपकी डिवाइस रिपेयर हो सकती है और टेस्ट हमारा कंप्लीट हो गया है, ठीक है। टेस्ट लाजमी करना है आपने, ये मेरी बात ध्यान में रखना है, डायरेक्ट रिपेयर नहीं करना, जल्दबाजी का मुजाहरा नहीं करना, आपने क्लोज कर देना है। और अब आपने यहाँ जस्ट रिपेयर पे क्लिक कर देना है और फिर आपसे कहेगा आप श्योर हैं, फिर एक बार डिस्क पार्ट यस। और ये इतना टाइम भी नहीं लेता, मजे की बात इसकी ये है जो मुझे बहुत पसंद आई है। ये देखिए 82 पर भी आ गया अभी से। और मैं वीडियो को कट भी नहीं करूंगा, सारी वीडियो आपके सामने इसी तरह पेश करूंगा। ये देखें सक्सेस, योर डिवाइस इज नाउ रेडी फॉर यूज़। इसकी जो बहुत अच्छी खूबी मुझे लगी वो ये लगी है कि ये देखें, मैं आपको समझाता हूँ इसकी खूबी क्या पसंद आई है। इसको मैं बड़ा कर दूँ। इसकी खूबी मुझे ये अच्छी लगी है कि जब आप इसको टेस्ट के लिए बोलते हैं ना, तो अब आप इसको ओपन करें, इसके अंदर एक टेस्ट फाइल आ जाती है। ये चेक करने के लिए पहले ही अंदर एक फाइल डाल देते हैं कि यार आया कि इसके अंदर जा सकती है फाइल, नहीं। पिछली वीडियो में थोड़ा यही मसला था, कुछ दोस्तों को समझ नहीं आ सका मेरे, ठीक है ना। अब इस टेस्ट फाइल को आपने राइट क्लिक कर देना है और सिंपल डिलीट कर देना है, ठीक है। अब मैं आपको थोड़ा सा अपनी एक पिक्चर पड़ी हुई है, मैं इनको आपको कॉपी करके वहाँ पेस्ट करके भी दिखा देता हूँ ताकि किसी किस्म की कोई परेशानी ना रहे, ठीक है। आप मुतमईन रहिएगा, ये पेस्ट, ठीक है, क्योंकि पिछली बार यूएसबी तो रिपेयर हो रही है, 8 की 16 GB और 16 की 32 GB शो करा रही थी, लेकिन उसमें फाइल नहीं जा रही थी। कुछ दोस्तों ने परेशानी थी उनको, तो फॉर्मेट करने का तरीका समझ में नहीं आ रहा था। ये देखें आप, ठीक है। अभी मैं बैक कर रहा हूँ, फिर अगेन आप देख लें, कोई नहीं, सब लाइव करके दिखाया मैंने, पिछली दफ़ा भी लाइव किया था मैंने। अब ये मेरी यूएसबी मुकम्मल तरीके से बिल्कुल सेट हो गई है और किसी किस्म की कोई टेंशन नहीं है। अगर फिर भी कोई परेशानी हो, कोई कबाहत हो, कोई मसला हो, मैं आप लोगों की खिदमत के लिए हाजिर हूँ। तो भाइयों, आप लोगों से छोटी सी रिक्वेस्ट है कि मेरी वीडियोज़ को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कर दिया करें, आपके बीच में बहुत बड़ी एहसान होगा। और कमेंट्स कर दिया करें ताकि उससे मुझे पता चलता है कि कौन सी वीडियो अच्छी है और कौन सी मेरी वीडियो पे कोई मसला है या कुछ ऐसा है, तो आप लोग मुझे गाइड करेंगे तो मैं भी आगे आपके लिए अच्छी से अच्छी वीडियोज़ बनाऊँगा।
तो इसके साथ ही मुझे इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह निगहबान। अल्लाह हाफिज़।